امپورٹنٹ شخصیت ہیں پاکستان کی، اللہ ان کو صحت دے، ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں۔ نون لیگ کی لیڈرشپ جو ہے اس کو بحیثیت جماعت پاکستان سے معافی مانگنی چاہیے کہ اتنا عرصہ، لمبا عرصہ اقتدار میں رہے اور اس کے بعد ایک ہسپتال نہیں بنا سکے۔ ٹیسٹ ہیں جو آپ سمجھتے ہیں کہ کرنے چاہئیں اور وہ ہم پاکستان سے باہر بھیج سکتے ہیں۔ اور آخری بات جو ہم نے ان کو لکھی ہے، وہ لکھا ہے وائی از ہی اے ہائی رسک پیشنٹ اینڈ دی ہسٹری آف کرٹیکلٹی میں آلسو بی الیبوریٹڈ۔ آپ لوگ بار بار یہ بتا رہے ہیں، ہمیں بورڈ بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ایک ہائی رسک مریض ہیں، ان کی کو موربیڈیٹیز بہت ہیں، تو آپ مہربانی کر کے اس کو الیبوریٹ کر کے ہمیں بتا دیں۔ پھر مطالبہ کر رہے ہیں کہ زرداری صاحب کو فوری طور پہ ان کے اپنے ڈاکٹرز کو ان تک رسائی دی جائے تاکہ وہ اپنا بہتر علاج معالجہ کرا سکیں، ڈاکٹر ہمیں ایکچوئل رپورٹ دے سکیں۔ جہاں تک بیل کا تعلق ہے، یہ فیصلہ تو زرداری صاحب کریں، ہم مولانا کے مطالبات کے ساتھ ہیں۔ وے فارورڈ کے اوپر جہاں تک ہمارا اتفاق ہے ہم چل رہے ہیں۔ السلام علیکم، ویری گڈ ایوننگ ٹو آل آف یو۔ آپ دیکھ رہے ہیں پسے پردہ اور میں ہوں نادیہ نقی۔ اس وقت بات ہو رہی ہے، یا کہہ لیجئے کہ اب سے دو دن سے اب یہی بات ہو رہی ہے کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب کا نام ای سی ایل سے نکالنے کا معاملہ ہے جو کہ حل ہو کر ابھی تک دے ہی نہیں پا رہا۔ بار بار جو ہے وہ ایک جگہ سے دوسرے ڈپارٹمنٹ پر یہ بات چلی جاتی ہے۔ صبح چودھری محمد سرور صاحب جو کہ پنجاب کے گورنر ہیں، انہوں نے جب میڈیا سے گفتگو کی تھی تو انہوں نے کہا تھا آج یہ نام نکال دیا جائے گا۔ وزارت داخلہ نے نواز شریف صاحب کا نام ای سی ایل سے نکالنے کا معاملہ نیب کو بھیجا تھا، ساتھ میں میڈیکل رپورٹس بھیجی گئی تھی، لیکن نیب نے یہ معاملہ واپس وزارت داخلہ کو بھیج دیا۔ ادھر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے جو وفاقی وزیر ہیں فواد چودھری صاحب، ان کا یہ کہنا تھا کہ کابینہ کی منظوری کے بغیر یہ ممکن نہیں ہوگا، لیکن کابینہ اجلاس کے ایجنڈے پر ابھی بھی یہ معاملہ کہیں نہیں ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ یہ کیسے اور کون نکالے گا۔ جبکہ مریم اورنگزیب صاحبہ جو کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی ترجمان ہیں، انہوں نے تشویش کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ ایک ایک لمحہ قیمتی ہے۔ اب سے کچھ دیر پہلے یہ اطلاعات بھی آئیں کہ نواز شریف صاحب، جنہوں نے یہ پہلے اخذ کیا جا رہا تھا کہ شاید یہ آج پیر کے روز جو ہیں وہ پہنچ بھی جائیں گے لندن اور وہ نہیں جا سکے براستہ قطر، اب ان کا جو ٹکٹ ہے وہ بتایا جا رہا ہے کہ شاید 12 تاریخ یعنی کل کا جو ہے وہ بک کیا گیا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ کل یہ معاملہ حل ہوتا ہے، آج رات حل ہوتا ہے یا کیسے حل ہوتا ہے۔ لیکن تعجب اس لیے بھی ہے کہ وہ حکومت جو کہ مستقل یہ کہہ رہی تھی کہ نواز شریف صاحب کی صحت کے حوالے سے سیاست نہیں کرنی اور اس پر کچھ بولنا نہیں ہے، وہ کیا ای سی ایل میں جو نام نکالے جانا کا معاملہ ہے اس پر سیاست کر رہی ہے؟ آج اس پر بھی بات کریں گے۔ اور دوسری طرف اس آزادی مارچ پر بھی، یعنی وہ دھرنا جو کہ ابھی تک وہاں اسلام آباد میں H9 میں جاری ہے، جس کے حوالے سے مولانا فضل الرحمان کل ایک انٹرویو میں یہ کہہ چکے ہیں کہ استعفے کے علاوہ دوسری جو اسٹریٹجی ہے یعنی جو پلان بی ہے ان کا اب اس پر بھی کام ہو رہا ہے۔ آج ان کی مجلس عاملہ کا اجلاس بھی ہوا ہے، دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملہ کیسے حل ہوگا۔ اور مولانا فضل الرحمان صاحب اب اپنے استعفے کے مطالبے سے کون سا ایسا مطالبہ ہے، یعنی اس سے ہٹنے کے لیے کون سے مطالبے سے مشروط کریں گے؟ اپنے محترم مہمانوں کا تعارف کراتی چلوں، ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے پاکستان تحریک انصاف سے اسلام آباد اسٹوڈیو میں احمد جواد صاحب، ان کے ساتھ تشریف فرما ہے پاکستان مسلم لیگ نون سے صدیق الفاروق صاحب، آپ دونوں مہمانوں کا شکریہ۔ اور سینئر تجزیہ نگار رانا عظیم صاحب نے ہمیں لاہور اسٹوڈیو میں جوائن کیا، رانا صاحب آپ کا بے حد شکریہ۔ گفتگو کا آغاز احمد جواد صاحب آپ سے کرنا چاہوں گی، ہمارا سوال یہی ہے کہ حکومت نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ نواز شریف کی صحت پر سیاست نہیں کرے گی، یہ ای سی ایل سے جو نام نکالے جانے کا معاملہ ہے کیا اس پر سیاست ہو رہی ہے؟ دیکھیں نادیہ، یہ ای سی ایل سے ریموو کرنے کی درخواست جو ہے جمعے کے دن موصول ہوئی تھی، اور ویکینڈ ہونے کے باوجود وزارت داخلہ نے اس کے اوپر پروسیس کا آغاز کر دیا تھا۔ اور دیکھیں، جب بھی ای سی ایل سے کسی کا نام ریموو کرنا ہے، اگر اس کے کیسز کورٹ میں ہیں یا نیب میں ہیں، تو آپ کو وہاں سے بھی ایک کلیئرنس لینی ہوتی ہے، جو کہ ایک قانونی پروسیس کا جو ہے وہ حصہ ہے، اور وہ کوئی ہم نے نہیں ان پلیس کیا، جو بھی اس سے پہلے اس ملک میں رائج تھا اسی کے مطابق ہم نے کیا، اور ویکینڈ کے اوپر بھی اس پہ کام ہوتا رہا۔ اور ایک چیز بالکل کلیئر ہے کہ پرائم منسٹر کی اور پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کی ای سی ایل سے نواز شریف کا نام ریموو کرنا اور وہ تاکہ وہ علاج کی غرض سے باہر جا سکیں، اس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے۔
और प्राइम मिनिस्टर ने खुद इस बात का इजहार किया था जुमे वाले दिन स्पोक्स पर्सन मीटिंग के साथ। और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आइंदा हो सकता है एक दो रोज़ में ये मामला जो है वो तय पा जाए। तो इसमें किसी किस्म की कोई सियासत नहीं है, मकसद ये है कि जल्दी से जल्द जो भी एक कानूनी तरीका है उसको अडॉप्ट करते हुए इनका नाम ECL से हटा दिया जाए ताकि ये इलाज की गर से बाहर जा सके। सिद्दीकुल फारूक साहब, आप इस जवाब से मुतमईन हैं? क्योंकि नून लीग को बड़ी तशवीश है इस हवाले से कि अब तक नाम क्यों नहीं निकाला गया, और मरियम औरंगजेब ने जैसे फरमाया कि लम्हा जो है वो कीमती है नवाज शरीफ साहब की सेहत के हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया नादिया नकी, आपने फरमाया लम्हा बलम्हा, एक एक लम्हा कीमती है। मैं आपको एक हफ्ते पहले मरकजी वजीरे दाखला का बयान याद दिलाता हूँ। बिल्कुल, एजाज शाह साहब का। एजाज शाह साहब का, उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ का नाम ECL पे है ही नहीं। बिल्कुल सही। फिर सवाल उठाया गया कि जनाब आप, उन्होंने कहा मैंने तमाम अमले से सेक्रेटरी फेडरल सेक्रेटरी से भी चेक कर लिया, नवाज शरीफ का नाम ECL पे है ही नहीं, वो जाएं बाहर बेशक जाएं। अब जो मुतल्लिका वजीर है वो पूरी जिम्मेदारी से कौम के सामने मीडिया पर ये कहता है कि नवाज शरीफ का नाम ECL पे नहीं है, और उसके बाद ये बात सामने आती है कि नहीं जनाब नवाज शरीफ का नाम तो ECL पे है। तो फिर या तो वो वजीर गलत कर रहा है कह रहा है, और या फिर बाद में मना कर दिया गया है। अगर वो गलत कह रहा है तो उसे निकालें काबीना से, उसने धोखा दिया है, झूठ बोला है पूरी कौम के साथ। और अगर उसने सच बोला है तो फिर ये सब क्या है? अब उसके बाद आप आ जाइए, तो आप क्या समझ रहे हैं? आप कह रहे हैं कि सियासत हो रही है। तो दो तीन बातें मुझे जरा आप रिकॉर्ड पर रखने दें जी। कल जियो पर आए हैं सेनेट में जो लीडर ऑफ द हाउस हैं शिबली फराज साहब जी, उन्होंने कहा कि जी आज यानी आज मंडे सुबह तक नवाज शरीफ साहब का नाम जो है वो ECL से निकल जाएगा और वो चले जाएंगे। राइट, अच्छा वो भी हो गया। उससे परसों आपने शेख रशीद का बयान बड़े सारे चैनल्स ने चलाया, जो कुछ उसने कहा वो भी आपके सामने क्लिप दोबारा चला दें ये। लेकिन साथ ही गुलाम सरवर जो गैर मुतल्लिका वजीर है, जिसका काम ही नहीं है, ना वो वजीर दाखला है, ना वो वजीर खारजा है, ना वो वजीर आजम है, उससे एक और बात कहलवाई गई या कही। आज फवाद चौधरी साहब सामने आ गए हैं, एक और गैर मुतल्लिका वजीर। तो ये सारी कन्फ्यूजन क्यों फैलाई जा रही है, जबकि इमरान खान साहब खुद भी कहें कि नहीं वो वाकई बीमार हैं, जाना चाहिए और उस पर बिल्कुल हम सियासत नहीं करेंगे, अपने काबीना के अरकान को मना कर दिया कि उनकी सेहत पर मत तबसरा करें, सबको मना किया। तो मैं ये कहूँगा बिलखसूस, चले आपने लिखा पढ़ी जितनी करनी थी कर ली, आज नैब ने भी आपको वाजे तौर पर कह दिया कि इख्तियार ही सारा वजारत दाखला के पास, तो फिर अब क्या रह गया बाकी? तो मैं ये कहूँगा कि ये चाहे ये न माने या अपने मुंह से न कहें कि ये सियासत कर रहे हैं नवाज शरीफ साहब की बीमारी और इंसानियत के हवाले से, लेकिन ये जो रवैये हैं सारे ये बताते हैं कि ये सियासत है, और नवाज शरीफ साहब को ये कोशिश कर रहे हैं कि अगर वो इतने ही कमज़ोर आसाब के आदमी हों तो बस उनको सदमे पे सदमा दो ताकि किसी तरह, ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है और इलाज कराना सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, वो तो कराएंगे, लेकिन इनकी कोशिशें कुछ और हैं, अगर ये मुखलिस हैं तो ये रुकावटें मत डालें। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि ये कन्फ्यूजन मचाई जा रही है और ये रुकावटें डाली जा रही हैं। राना अजीम साहब, आपका मुशाहिदा क्या कहता है, ये रुकावटें हैं या जैसे अहमद जवाद साहब कहते हैं कि कानूनी पेचीदगियां हैं और एक ड्यू प्रोसेस के थ्रू उसमें टाइम लगता है, या आप ये समझते हैं कि अल्टीमेटली जिसने भी ये फैसला लिया या ओके किया उसके बाद सियासी तौर पर काफ़ी कुछ भुगतना पड़ेगा, काफ़ी बयानात होंगे, काफ़ी सवाल होंगे कि जी आपने जाने दिया, आप तो ये कहा करते थे कि नहीं जाने देंगे। ये जो आपने तीसरी बात कही है यही है बात, यह है कि इमरान खान साहब ने एक दो रोज़ पहले, बल्कि एक रोज़ पहले अपनी तकरीर में सीरत कॉन्फ्रेंस में जी कहा कि लोग मुझे कहते हैं कि मैं जालिम हूँ, रहम नहीं खाता। उन्होंने कहा मुझे लोग कहते हैं तुम रहम नहीं खाते और मैं क्यों इन लोगों पे रहम खाऊं जिन्होंने इस तरह लूटा, जो जो उनका क्लेम था। उसके बाद अब खान साहब हर जगह कह चुके हैं मैं NRO नहीं दूंगा, मैं फ़लाँ नहीं करूँगा। अब बड़ा मसला बन गया, एक तरफ मियां नवाज शरीफ साहब वाकई सीरियस बीमार हैं, मैं लाहौर में रहता हूँ, मैं ये बिल्कुल मुझे हकीकत में बता रहा हूँ कि वाकई वो बीमार हैं,
और दूसरी तरफ अब खान साहब अगर ये फंस गए हैं ना बड़ी बुरी तरह, वो चाह रहे थे कि नैब इजाजत दे दे ताकि उनके ऊपर कोई ऐसी बात ना आए। अब नैब ने उनकी बॉल जो है उनका कोर्ट में फेंक दिया है, अब खान साहब इसको इजाजत जरूर देंगे, लेकिन वो कहते हैं ना कि थोड़ा टाइम लगेगा ताकि आसानी से ये ना तासर जाए कि शायद किसी और बात पर या कोई मामला तय थे, जो भी आप इसको ले लें कि इस हवाले से हमने इजाजत दी है। ये सियासत हो रही है, 100% हो रही है, अपनी साख भी बचानी है कि हम यह नवाज शुजा पाकिस्तान से चले जाते हैं और उनका इलाज जितना तवील हो जाता है तो उसके बाद हमें एक कानूनी पहलू जहन में रखना होगा कि अदालत ने कहा है कि मजीद उनको रिलीफ के लिए हुकूमत पंजाब से इजाजत लेना होगी। और आज आपने देखा है कि वजीर अला पंजाब को भी इमरान खान साहब ने बुलाया हुआ था इस्लामाबाद, और अगर मियाँ साहब का वहाँ पर इलाज तवील हो जाता है तो उसके बाद इजाजत भी तो हुकूमत पंजाब ने देनी है ना कि मजीद इतने दिन ये वहाँ पर रह सकते हैं। तो इन तमाम हालात को देखते हुए कि अगर वहाँ पर उनको रहना पड़ जाता है, और कल लोग क्लेम करते हैं कि आपने जो एहतसाब का नारा लगाया था तो आपका एहतसाब का नारा कहाँ पे है, और एक और जो लोग किसी अगर कोई खुदा ना हासा बीमार होता है तो उसको भी इतना रिलीफ क्यों नहीं दिया जा रहा, उसको भी क्यों नहीं उसके घर के अंदर एक मिनी हॉस्पिटल बना के दिया जा रहा, उसे क्यों नहीं बाहर जाने की इजाज़त दी जा रही। अब वो जिस तरह एक पंजाबी का फिक्र है ना कि मुँह में छिपकली है ना बाहर ना अंदर, कुछ भी ये मामला बन चुका है इनका कि अब ये सियासत भी हो रही है। जहाँ तक वज़रा के बयान की बात है तो माजरत से वज़रा इमरान खान साहब के कंट्रोल में नहीं है। अच्छा। फवाद चौधरी जो बयान देते हैं वो अपना अपने तौर पे बयान देते हैं, उनके बयानात पे खान साहब जितनी मर्जी पाबंदी लगा रहे हैं वो कबीना के इजलासों में क्या करते हैं वो ना इनके कंट्रोल में आ सकते हैं। इसी तरह जहाँ तक बाकी वज़रा की बात है तो ये वन मैन शो है, एक शख्स के हाथ में सारा कुछ है, वो अपने आप को बचाने के लिए जो आपने बात की कल को बयानात भी चलेंगे, कल को तनकीद भी होगी, सारा कुछ होगा। वजीर दाखला देखो ये तो सदीकुल फरूक साहब दुरुस्त आपने कहा है, वजीर दाखला को तो अब जवाब देना पड़ेगा कि क्या वो इतना ला इलम वजीर दाखला है कि उसके इलम में नहीं है कि ECL में नाम है या नहीं है, और अगर उसने झूठ बोला है तो फिर ये बहुत बड़ी ज्यादती की है। ये सारी चीजें वक्त के साथ साथ बाहर आना शुरू हो जाएंगी, लेकिन मेरी तलाह है कि आइंदा 48 घंटों के अंदर अंदर मियाँ नवाज शरीफ जो है उनको ECL के हवाले से रिलीफ मिल जाएगा। जो आज बात की गई इस रिलीफ से पहले, क्योंकि मुझे एक ब्रेक लेना है, हम ये जरा जरूर डिस्कस कर लेंगे। आपने कहा कि वज़रा जो हैं वो बिल्कुल भी कंट्रोल में नहीं है, उनके बयानात कंट्रोल में नहीं है, क्या ये मामला फिर काबीना के पास कल जाएगा या नहीं जाएगा, इस 48 घंटों में क्या होगा, इजाज़ शाह साहब के ऊपर जवाद साहब जो हैं अहमद जवाद साहब वो क्या जवाब देते हैं, इस सब पर बात कर लेते हैं। बट राइट आफ्टर दिस वेरी शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक। आज का हमारा मौजू यही है कि नवाज शरीफ साहब की सेहत पर सियासत ना करने के दावेदार हुकूमत क्या उनका नाम ECL से निकाले जाने पर सियासत कर रही है। अब तक जो हमारी गुफ्तगू हुई है अहमद जवाद साहब से, सिद्दीकुल फारूक साहब से और राना अजीम साहब से, मेरे दोनों दो मोहतरम मेहमान ये समझते हैं कि बिल्कुल सियासत हो रही है, जबकि PTI से अहमद जवाद साहब कहते हैं कानूनी जो पेचीदगियाँ होती हैं या जो ड्यू प्रोसेस है उसमें यह टाइम लगता है। अहमद जवाद साहब, ब्रेक से पहले जो मैंने जिक्र किया था और जो दोनों मोहतरम मेहमानों ने भी किया कि देखिए फेडरल मिनिस्टर फॉर इंटीरियर, उन्होंने इजाज़ शाह साहब ने बिल्कुल सही है ऑन रिकॉर्ड कहा कि नवाज शरीफ साहब का नाम ECL पर नहीं है। अब ये सवाल भी बिल्कुल सही है कि क्या ही वाज इल इन्फॉर्म्ड, या फिर जैसे सिद्दीकुल फारूक साहब कह रहे हैं कि क्या फिर उनको कहा गया कि नहीं है तो अब डाल दिया जाए, ये वो सवाल हैं जो बिल्कुल बजा हैं और उठ रहे हैं। जी नादिया, पहली बात तो ये है कि हमारे दोनों जो भाई हैं इन्होंने इस कहा कि ये जो ECL से रिमूव किया जाने का जो प्रोसेस है इसको सियासत इस पे की जा रही है। लेकिन मुझे खुशी हुई कि सारी उस तज़िये के बाद राणा साहब ने ये भी कहा कि कल तक या परसों तक मैक्सिमम जो है वो ECL से नाम रिमूव हो जाएगा। वही बात जो मैंने भी शुरू की थी, तो अगर वो सियासत होती तो फिर आप कैसे कह सकते हैं कि कल जो है शॉर्ट टर्म सियासत। जी जी, अच्छा तो इसको तो देखें, अब इसमें एक मैं थोड़ी सी क्लेरिफिकेशन कर दूंगा। सिद्दीक साहब का मैं बहुत एहतराम करता हूँ, मैं बल्कि सीखता हूँ इनसे, ये मीडिया के हवाले से जर्नलिज्म के हवाले से बड़ी एक एक्सपीरियंस्ड जो है पॉलिटिशियन है, और इन्होंने वज़ीर दाखला की तरदीद का वो सॉरी उसका स्टेटमेंट का जिक्र किया, लेकिन उसमें एक इन्होंने सदीक साहब ने जो है ना नई चीज़ बताई कि अगले दिन ही वज़ीर दाखला ने अपने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बयान की तरदीद कुछ इस तरह से की। उन्होंने कहा कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में शोर था
और जो क्वेश्चन किया गया था वो मैंने ये समझा कि वो शहबाज शरीफ के बारे में सवाल है। अच्छा। तो इसलिए मैंने कहा कि वो ईसीएल में नहीं है, तो ये अगले दिन ही उन्होंने तरदीद कर दी। तो मेरा ख्याल ये है कि कहते हैं ना कि टू एयर इज ह्यूमन, कि इंसान से स्लिप ऑफ टंग या बाज़ुकात इंसान गलती कर देता है अपनी कोई स्टेटमेंट देते हुए, और उसको वो रेक्टिफाई कर देता है, करेक्ट कर देता है। तो मेरा नहीं ख्याल कि उसकी पिछली स्टेटमेंट को आप दोहराएं, आप उसकी जो तरदीद है दैट इज द फाइनल स्टेटमेंट फ्रॉम वजीर दाखला। अच्छा, अब ये बताइएगा कि काबीना सरवर खान के वाले से, सरवर खान साहब कोर्ट ने बुला भी लिया है। देखें, सरवर खान साहब के वाले से जो बयान उन्होंने दिया है, देखें उसकी क्लैरिफिकेशन या एक्सप्लेनेशन तो मैं नहीं दे सकता, ये तो आप उनको से आपको खुद ही उनसे पूछना होगा। लेकिन आज अदालत ने अलबत्ता उनसे ज़रूर एक्सप्लेनेशन मांग ली है। फिर शिबली फराज साहब का भी जिक्र किया, तो जो बात मैंने इस प्रोग्राम के शुरू में कही थी उसी बात को शिबली फराज साहब ने भी कहा, वो इसको एंडोर्स भी इन्होंने किया। और इमरान खान के हवाले से, प्राइम मिनिस्टर की एक स्पीच के हवाले से राणा साहब ने कहा कि वो, उन्होंने कहा जी कि मेरे से रहम की तवक्को की जाती है और मैं कैसे रहम करूं करप्ट लोगों के लिए, बड़े बड़े डाकुओं के लिए। जी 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 जी, देखें अब इन दोनों स्टेटमेंट्स का, ये जो प्राइम मिनिस्टर से आपने इनको रिलेट किया है, इसका इस वक्त नवाज शरीफ की ECL से नाम रिमूव करने से कोई ताल्लुक नहीं है। अच्छा। इमरान खान आज भी और ये पार्टी भी और ये हुकूमत इसी बात पे खड़ी है कि कोई NRO नहीं है, ये एक सेहत के ऊपर एक ह्यूमैनिटेरियन स्टांस है। और इसको ये इम्प्रेशन देना कि ये कोई NRO है, ये गलत है। सेकेंडली, इसको इस तरह से कोरिलेट करना कि इमरान खान ने कहा है कि जी मैं जो है वो करप्शन के हवाले से या अकाउंटेबिलिटी के हवाले से रहम का सवाल ही नहीं पैदा होता, तो बिल्कुल वो भी अपनी जगह पे है। लेकिन जहाँ पे सेहत का मामला आता है और जहाँ पे एक मेडिकल बोर्ड भी उसको रिकमेंड करता है, तो उसमें हम बड़े क्लियर हैं कि वो फैसला जो है वो इंसानियत की बेसिस पे है। अब ये फैसला, अब ये जो फिर ये मैं जो, रिपीट करूंगा कि फ्राइडे को, एक और चीज ख्याल रखें कि जुमे वाले दिन ये एप्लीकेशन मौसूल हुई थी गवर्नमेंट को और आज पीर है, और ज्यादा तो यही है, राणा साहब ने भी यही कहा है कि कल तक जो है वो ECL से नाम रिमूव हो जाएगा। और एक चीज बता देना अहमद जवाद साहब, ये भी हमने तीन चार दिन के लिए तो नहीं करनी थी ना। अच्छा, मुझे ये बताएं कि क्या ये अल्टीमेटली काबीना का फैसला जरूरी होगा इस पर, मंजूरी क्या चीज, काबीना की मंजूरी जरूरी होगी इस मामले के लिए? नहीं, देखें मैं तो इसको एक कानूनी तौर पे अगर मैं इसको एनालाइज करूं तो देखें, जब आप किसी का नाम ECL से रिमूव करते हैं तो उसमें जो चीज इंपॉर्टेंट होती है वो ये है कि इनकी किसी कोर्ट में, किसी जगह नैब पे अगर कोई केसेस हैं तो उनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, वो उनसे क्लियरेंस लेना या उनका पॉइंट ऑफ व्यू लेना, वो तो मेरे ख्याल में प्रोसेस का एक बड़ा कॉमन सेंस कहती है कि एक हिस्सा है। बाकी प्राइम मिनिस्टर जो है अपनी विलिंगनेस का ऑलरेडी इजहार कर चुके हुए हैं, अपने स्पोक्स पर्सन को बता चुके हुए हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि इसमें कोई और कॉम्प्लिकेशन है, सिर्फ एक प्रोसेस है और इंशाल्लाह वो हो सकता है कल तक हो जाए या हो सकता है कि दो दिन लग जाए, मैं कुछ कह नहीं सकता, इसका मतलब लेकिन जल्दी हो जाए। इसका मतलब फवाद चौधरी साहब ने सिद्दीकुल फारूक साहब बस ऐसे ही कह दिया कि इस मामले के लिए काबीना की मंजूरी दरकार होगी। देखिए दो बातें, एक तो अगर मैंने वो नहीं सुना एजाज शाह साहब का, उनकी तरदीद या वजाहत, मामला नवाज शरीफ साहब की सेहत का हो रहा है और उन्हीं के बाहर जाने की बात हो रही है, तो शहबाज शरीफ साहब दरमियान में कहां आ गए? उन्होंने गलत, और जब दोबारा सवाल, एक लाख जब दोबारा सवाल पूछा, जब दोबारा सवाल पूछा गया तो उन्होंने कैटेगरिकली कहा कि भाई मैं पूछ चुका हूं अपने सारे अमले से, सेक्रेटरी दाखिला से भी पूछ चुका हूं, नहीं है, नवाज शरीफ साहब जब चाहे जा सके, भाई खुदा के लिए ये क्लियर बात है। अच्छा चले, अब दूसरी बात यह है कि रियासत मदीना की बात हो रही है, रियासत मदीना सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरानी उसूलों पर कायम की, और कुरान पाक कहता है वमन अहया फकअन्नमा अहया नास जमीअ, कि जिसने किसी की जिंदगी को बचा लिया उसने पूरी इंसानियत को बचा लिया। सही। मेडिकल बोर्ड इन्हीं का कायम करदा हुकूमत का, वो बता रहा है, बार बार बता रहा है कि भाई तश्वीशनाक सूरत हाल है और यहाँ इलाज भी नहीं है, यहाँ मजीद तहकीक भी हम नहीं कर सकते, लेबोरेटरीज ही नहीं अवेलेबल,
तो आप इनको बाहरी इलाज, बल्कि उन्होंने प्रपोज किया जी लंदन की बजाय आप अमेरिका के फलां जगह से करा लें, वो भी उन्होंने प्रपोज किया। सही। उसके बाद क्या जी बोस्टन, उसके बाद क्या रह जाता है पीछे, या जिंदगी बचानी है या नहीं बचानी। और फिर रियासत मदीना जो है वो कायम किन बुनियादों पर, एक कुरान पाक, और कुरान पाक में क्या तकवा है, रहम है, मोहब्बत है इंसानियत से। भाई ये क्या बातें हो रही हैं, या फिर लोगों को पता नहीं है कि रियासत मदीना है क्या। और लेकिन मना नहीं कर रहे ना सिद्दीकुल फारूक साहब, वो कह रहे हैं ना कि पेचीदगियां हैं जो जुमे को क्योंकि अप्लाई हुई थी, इट्स टेकिंग टाइम, 48 घंटे में हो जाएगा। बात बिल्कुल क्लियर है। आज भी जब नैब की तरफ से बात आई है, उन्होंने हवाले दे के क्लियरली कहा है कि ये वजारत दाखिला का सवाब दीदी मामला है, बिल्कुल सही, ये उनकी सवाब दीद है, ये उनकी ज्यूरिसडिक्शन है, ये उनके इख्तियार। ये मामला क्या आप काबीना में जाते देख रहे हैं, काबीना इजलास में, काबीना में पता नहीं ये लेके जाएं या ना जाएं, लेकिन ये काबीना की जरूरत नहीं है, जरूरत नहीं है काबीना की। अच्छा, दाखला ही है। अच्छा, अब राणा अजीम साहब से पूछ लेते हैं, जैसे उन्होंने राणा साहब आपने कहा एक रात राणा अजीम साहब से माजरत के साथ, राणा अजीम साहब ने, लोग तो कहेंगे आईसीयू, देखिए नवाज शरीफ साहब जो वो नहीं चर्चा करते, जो अस्पताल शरीफ मेडिकल सिटी सामने बना है और बहुत बड़ा, और वहाँ गरीब लोगों का मुफ्त इलाज भी होता है, वो नवाज शरीफ साहब की रिहाइश दरवाजे के सामने बना हुआ है, वहां से जरूरी आलात जो हैं वो उनके कमरे में लगा दिए हैं, तो आईसीयू बन गया। ओके। ये कोई मुश्किल बात नहीं है। ठीक, बिल्कुल सही। राणा अजीम साहब, आपने कहा कि बहुत से वज़रा हैं जिनके बयानात को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, लेकिन उनसे क्या और आपको नहीं लगता कि मवाद मिल रहा है और सोचने का, और उसके ऊपर फिर बहुत सारे सवाल भी उठते हैं, डिफरेंट एंगल से लोग तज्जिये भी करने लगते हैं। आपने फवाद चौधरी का तो हमने जिक्र किया ही था, फैसल वाडा साहब की ट्वीट भी आपकी नज़र से गुजरी होगी जिसमें वो कह रहे हैं कि मुल्क में जो कुछ हो रहा है उसकी बदौलत अब्बू चचा वहाँ जा रहे हैं जहाँ हमारे इश्तिहारी रिश्तेदार, और लूटी हुई दौलत है, चचा आते जाते रहेंगे, हम पहले भी सऊदीया भाग गए थे, डॉक्टर्स के मुताबिक इलाज की शर्त यह है कि तीमारदारी कोई और नहीं सिर्फ मैं मरियम नवाज कर सकती हूँ। सो व्हाट इज ही ट्राइंग टू इंप्लाई, काला धन जिन्होंने सफेद कराया। जी जी राणा साहब, बात यह है कि अगर मुझे इजाजत दें, पहले मैं जरा सिद्दीकुल फारूक साहब से, मेरे भी मेहरबान है, जरा जवाब दे दूं अगर इजाजत हो। जी जी, श्योर श्योर। सिद्दीकुल साहब, आपने रियासत मदीना की बात की है, तो रियासत मदीना हम भी ख्वाहिश रखते हैं, अभी रखते हैं कि पाकिस्तान रियासत मदीना बने, लेकिन यह भी एक बड़ा लम्हा फिक्रिया है कि मियाँ साहब की पंजाब में ओवरऑल ज़्यादा वक्त हुकूमत उन्हीं की रही है, और यह भी बड़ी बदकिस्मती है कि अगर पाकिस्तान के अंदर बिलखसूस पंजाब में एक अस्पताल भी ऐसा ना बन सके जहां पर उनके हार्ट का ऑपरेशन से लेकर या कोई और मामला चेक किया जा सके, उन्होंने जो अपना दिल का ऑपरेशन था वो भी पाकिस्तान से बाहर कराया था, ये भी हमें सोचना चाहिए। और बड़ा अच्छा शरीफ मेडिकल सिटी बहुत अच्छा है, बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं, लेकिन मियाँ चंद लम्हों की बात होती है, अल्लाह उन्हें सेहत एक हमला अता फरमाए, वो पाकिस्तान का सरमाया है, अल्लाह उन्हें सेहत अता फरमाए, लेकिन जब अस्पताल अस्पताल होता है और घर घर होता है, और घर के अंदर बने हुए चाहे आप जितने मर्जी आलात लगा लें, आईसीयू बना लें, लेकिन अस्पताल के अंदर जो ट्रीटमेंट होती है, अगर वही घर के अंदर मिलना होती तो पहले दिन भी सर्विस हॉस्पिटल जाने से बेहतर था वो घर में ही वहीं पे एक रूम बनाकर वहीं पे काट देते। लिहाजा हमें दोनों पहलुओं को जरूर देखना चाहिए कि अगर अस्पताल नहीं पाकिस्तान में बन सका या उनके मियार के मुताबिक नहीं, तो ये इसमें इमरान खान से ज्यादा कसूर उनका है, ज्यादा इकतदार उनके पास रहा है, और इकतदार जिसके पास रहा हो यह भी चीजें उन्हें करने चाहिए थी। जहां तक अभी आपने बात की है इनके वजरा की, देखें एक बड़ी क्लियर सी बात है, पीटीआई का सबसे बड़ा दुश्मन जो है ना, सबसे बड़ा जो उनको नुकसान पहुंच रहा है उनके अपने लोगों से पहुंच रहा है। फवाद चौधरी की कई प्रेस कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में उलमा को अपने खिलाफ कराने में अगर किसी ने कोई अहम किरदार अदा किया तो फवाद चौधरी साहब के मुख्तलिफ बयानात आपके सामने मौजूद हैं। अगर फैसल वाडा का जो आज ट्वीट मैंने भी देखा और हम तो हैरान हुए कि वो कहना क्या चाह रहे हैं, या तो वो अपनी शिकस्त का इकरार कर रहे हैं या फिर वो कोई ऐसा बयान दें कि देकर जानबूझकर ऐसा माहौल पैदा करना चाह रहे हैं कि अगर मियां नवाज शरीफ इलाज के लिए बाहर जाने के लिए तैयार हो गए हैं तो वो खुद कहें कि मैं बाहर नहीं जाना चाह रहा, और खुदा ना हास्ता अगर पाकिस्तान में मियां नवाज शरीफ की ज़िंदगी को कोई ऐसा मामला हो जाता, मैं फिर कहता हूँ अल्लाह ने लंबी उम्र सेहत का मामला था, खुदा ना हास्ता या कोई ऐसा मामला हो जाता है तो पीटीआई क्या कोई भी उसे नहीं संभाल सकेगा, ये मामला बड़े किसी और तरफ चले जाएंगे और पाकिस्तान इस वक्त इन मामला का मुतहम्मल नहीं है। और पीटीआई के वुज़रा जो हैं वो मुझे लगता है कि जिस तरह माजरत से जो साहब मेरी बात का बुरा ना मनाइएगा, जिस तरह अदाकारा मीरा और जाना या चार दिन बाद कोई ऐसा बयान जारी करके सारा दिन डिस्कस होना चाहती है, तो आपके वुज़रा भी जानबूझ कर ऐसा बयान जारी कर देते हैं कि सुबह से लेकर शाम तक मीडिया पर जो है उनकी खबरों की ही
को ही डिस्कस किया जाए, जिसमें फवाद, देखें ना, फवाद चौधरी साहब ने उसी जगह ये बयान दिया जहां पर आज गवर्नर पंजाब के फंक्शन में, और जहां पर गवर्नर पंजाब कह रहे हैं कि जनाब आज उनका ईसीएल से नाम निकल जाएगा। बिल्कुल, ये मतलब ये क्या ये हो रहा है, ये पीटीआई के जो कुछ वुजरा हैं या पीटीआई की जो टीम है शायद वो पीटीआई के कंट्रोल में नहीं है। फैसल वाडा का बयान जो है, फैसल वाडा का बयान क्या वो इमरान खान के करीब तरीन साथियों में से नहीं है? उनके बयान को क्या समझा जाए कि इमरान खान साहब का बयान है? क्या उनके, क्या वो कबीना के रुकन मेंबर नहीं है? क्या उनका समझा जाए कि ये कबीना का बयान है? फवाद चौधरी साहब हो गए, वो हो गए, उसके बाद आप देखें चौधरी सरवर साहब ने और इस बयान से तो ये जो फैसल वाडा के ट्वीट से तो ये भी लगता है कि जैसे एवरीथिंग इज नॉट इन कंट्रोल ऑफ द प्राइम मिनिस्टर हु इज द चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री, कि मुल्क में जो कुछ हो रहा है तो आप क्या कर रहे हैं, आप तो हुकूमत है। बिल्कुल यही तो बात है, हुकूमत है, हुकूमत अगर बेबस है, फैसल वाडा ने तो आज अपने ट्वीट से यह साबित कर दिया कि वो बेबस है और उनके उनकी हुकूमत के हाथ में कुछ नहीं है। अगर वाकई इसी तरह है तो फिर मैं समझता हूँ कि ये सारे मामला आउट ऑफ कंट्रोल होते जा रहे हैं और आने वाले दिनों में चाहे मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान में रहें, चाहे मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान से बाहर चले जाएं, इमरान खान के लिए सबसे बड़ी बहुत ज़्यादा मसाइल पैदा होंगे और ये मसाइल किसी और वजह से पैदा नहीं होंगे, उनके वज़रा की बयानबाजी, उनके वज़रा की गलत उन चीज़ों की वजह से, जिसकी वजह से सबसे ज़्यादा नुकसान खुद पीटीआई की हुकूमत को हो रहा है। अब जवाब साहब तो बैठ के कह रहे हैं, बिल्कुल कह रहे हैं कि दो दिन में हो जाएगा, ये हमको भी पता हो जाएगा अगर ना होना होता, और ये मैं आपको वसूख से कह रहा हूँ कि ये पैगाम भी पहुँच चुका है शरीफ खानदान को कि आप तैयारी करें। अच्छा। और इसी तैयारी की बिना पर तो आज मरियम औरंगजेब ने यह बयान जारी किया कि जो हमने एयर एम्बुलेंस मंगवा लिया, इससे पहले क्यों नहीं किया था उन्होंने जारी, और अगर ये नाम निकलवाना चाहें तो इनके पास कानून में ये मौजूद है कि ये जुमा हो या हफ्ता हो, अगर एक शख्स की जिंदगी इतनी अजीज है जिसके लिए, जिस पर सियासत नहीं करनी, तो कैबिनेट का इजलास जो है वो एक सर्कुलेट हो जाता है और फोन पर पूछा जाता है, मेल्स के जरिए पूछा जाता है, ये कानून और उनके पास के अलावा इनके पास अथॉरिटी मौजूद है, ये चाहे तो उसी वक्त कर सकते हैं। लेकिन ये मैं बिल्कुल क्लियर, मेरी बात से इख्तलाफ हो सकता है लेकिन बहस कर सकते हैं, हम साबित कर सकते हैं कि इस पर सियासत हो रही है। सियासत इसलिए हो रही है कि इमरान खान साहब जो हैं उनके पास जो लोग उनके साथ खड़े हैं वो इसलिए खड़े हैं कि इमरान खान एक करा एहतसाब करना चाहता है और उसने बड़े लोगों को गिरफ्तार किया है। अब सोचने वाली बात है कि अगर इन बड़े लोगों में से एक बड़ा शख्स बाहर चला जाता है इलाज के लिए तो कोई ये नहीं कहेगा इलाज के लिए गया, हर शख्स कहेगा शायद ये एनआरओ हो गया है, शायद ये कोई डील हो गया, फिर इस तरह की बातें उसका फिर जवाब देना इनके पास बड़ा मुश्किल होगा। इसलिए इन मामलों पर थोड़ी सियासत हो रही है, थोड़ा डिले किया जा रहा है, लेकिन आखिरकार इन्हें ये करना ही पड़ेगा। मैं एक छोटी सी ब्रेक लेती हूँ, जो ब्रेक से वापस आएंगे तो ये जिस तरह सियासत इसमें हो रही है और ये है कि जिस तरह की ट्वीट आई थी फैसल वाडा साहब की, इसी तरह से कुछ मौलाना फजलुर रहमान साहब के हालात भी डिस्कस कर लें कि वो जिस स्ट्रैटेजी पर अब जाना चाह रहे हैं क्या उनको भी ये इंदिया दे दिया गया है कि अब जो दूसरा मुतालबा है उस पर काम कर लिया जाता है और उसकी टाइमलाइन पर, क्योंकि इस्तीफे वाली बात तो मुमकिन हो नहीं सकती। लेट्स टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक अहमद जवाद साहब, प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम ये जानना चाहेंगे ये मामला जो है आज़ादी मार्च धरने का, ये मज़ाकराती कमेटी जो है वो हल करेगी या जो खुफिया पैगामात और मुलाकातें हैं उससे हल निकाला जा रहा है? नादिया, जैसे आपने कहा मैं क्विकली अपना कमेंट दूंगा और उसके साथ साथ राणा अज़ीम साहब की भी मैं कहूँगा। सारी बातों की एक बात जो इस प्रोग्राम में वो ये थी कि अगर इस मुल्क में शरीफ बरादरान ने कोई अच्छे अस्पताल बनाए होते तो ना तो ये सियासत होती, ना ही उनको बाहर इलाज के लिए जाना पड़ता, बल्कि इस मुल्क में रहने वाले अवाम को भी इलाज करवाने का मौका मिलता। तो वो जाहिर है अपने दौरे हुकूमत जो कि रिपीटेडली उनको मिले उसमें नहीं कर सके। अब जहां तक ताल्लुक है इस वक्त सो कॉल्ड आज़ादी मार्च का, देखें हमारा स्टांस बड़ा क्लियर है इसमें कि अगर आप यहाँ पर बैठना चाहते हैं आप बेशक बैठें। मुज़ाकरात में जो पहला उनका इस्तीफे का मुतालबा है उसकी वजह से हमने कहा है कि इस पे तो मुज़ाकरात हो ही नहीं सकते, इसलिए मुज़ाकराती टीम को भी ये कह दिया गया है कि ये वो एजेंडा नहीं है जिसको हम किसी भी सूरत में इवन डिस्कस भी करेंगे। अब प्लान बी क्या है इस पार्टी का जिन्होंने धरना दिया हुआ है ये वही बता सकते हैं, लेकिन हमें ये पता है कि अगर कोई प्लान बी जिसमें इस मुल्क में डिसरप्शन पैदा करने की कोशिश की गई, लॉ एंड ऑर्डर को अपने हाथ में लेने की कोशिश की गई तो कानून हरकत में आएगा। तो हमें अपनी स्ट्रेटजी का पता है,
बाकी प्लान बी जो है सिट इन का क्या है, इस धरने का क्या है, ये वो पार्टी खुद बता सकती है। अच्छा, और आपको ये भी बता दूं कि हमने इसका जिक्र नहीं किया है मैं जवाद साहब, लेकिन ट्विटर के ऊपर मुस्तकिल चल रहा है कि जुल्फी बुखारी साहब का नाम तो एक घंटे में ECL से निकाल दिया गया था, तो नवाज शरीफ साहब का नाम निकालने में इतना ड्यू प्रोसेस क्यों है? सो ये जो हमारा पहला सवाल था, मैंने कहा मैं उसका भी जरूर एड ऑन कर दूं। सिद्दीकुल फारूक साहब, ये फरमाइएगा, ये जो प्लान बी जिस पर बात हो रही है, और जो ज़ाहिर है मौलाना साहब और असली मुज़ाकरात तो चौधरी परवेज इलाही से हो रहे हैं, रेबर कमेटी एंड मुज़ाकराती कमेटी तो मुझे आई वॉश ही लगते हैं, आपको लगता है कि इस्तीफे के अलावा किसी और मुतालबे के ऊपर अब तैयार हैं मौलाना साहब इस आज़ादी मार्च से पीछे हटने के लिए, इस धरने को ख़त्म करने के लिए, और शायद सिर्फ उसकी टाइम लाइन है जिस पर वो बात करना चाहें? अब देखिए, मैं और रैबर कमेटी का मेंबर नहीं हूं, लेकिन जो बातें सामने हैं, ये खुफिया मुलाकातों की बात भी आपने की है, मुझे पैगामात नहीं मालूम। जी, पैगामात और मुलाकातें और होती हैं, होती रहती हैं ये बातें, ऐसे नहीं होता, सामने भी होता है और बैक चैनल पे भी कुछ चीजें होती हैं। सही, बिल्कुल सही। लेकिन जिस डिसिप्लिन से और जितनी बड़ी तादाद में लोग आए हैं और प्लान बी की जो मंजूरी दी जा चुकी है, वो मैं समझता हूँ कि मौलाना उस पर आगे बढ़ेंगे। आपने देखा चौधरी बिरादरान भी पीछे हट के बैठ गए हैं, मुज़ाकराती कमेटी भी हट गई है, तो ये मामला सीरियस है, इतना आसान नहीं है, ना इसे कोई आसान ले। लेकिन दूसरी तरफ जो हुकूमती पार्टी है उसने भी कहा कि अच्छा जी, कुछ दो, इमरान खान ने तो खुद कैटेगरिकली कहा कि भाई कुछ दो और कुछ लो पे जो है ये मामला खत्म कराएं, और उन्होंने बल्कि ये भी कहा, बिना कहा कि आप धरने की फिक्र ना करें जी, वो तो हो जाएगा, तो वो नहीं हो रहा। ये मामला सीरियस है, और ये मामला अगर हुकूमत ने संजीदगी ना दिखाई तो ये मामला आगे बढ़ेगा, ये मामला आगे बढ़ेगा। लेकिन एक बात मैं जो अच्छे अस्पतालों की है, देखिए आप लाहौर और इस्लामाबाद पिंडी के कार्डियोलॉजी के इंस्टीट्यूट आप देख लीजिएगा कि साबिका चीफ जस्टिस भी रावलपिंडी कार्डियोलॉजी में जाके इलाज कराते हैं। अभी भी हम हेल्थ में बहुत लाहौर का चिल्ड्रन हॉस्पिटल, जितनी यूनिवर्सिटी मेरे पास, क्योंकि वक्त कम है, लेकिन बहुत सारी ऐसी बीमारियां जिनका इलाज पाकिस्तान में मुमकिन नहीं है, बहुत सारी, वैसे भी बहुत से मुल्कों में नहीं होता, नहीं ऐसी बात नहीं है। चले खैर, हम इस बहस में किसी और दिन चले जाते हैं। राणा साहब, डेढ़ मिनट क्योंकि रहता है, मैं ये चाहूंगी कि एक मुतालबा जिसका बड़ा जिक्र किया जा रहा है कि शायद इस्तीफे पर नहीं, प्लान बी अब ये होगा कि शायद किसी इन हाउस तब्दीली की तरफ बात हो रही है, ऐसा ही कुछ है, आपकी खबरें क्या कहती हैं? जी बिल्कुल, इसी तरह बात हो रही है, लेकिन ज़हन में रखें कि फरवरी से पहले किसी सूरत इन हाउस तब्दीली नहीं होगी। तो टाइमलाइन पर बात हो रही है। बिल्कुल, आप क्लियर कर दो, और मार्च में जाके ये कोशिश करेंगे, लेकिन मार्च तक क्या हालात होते हैं, पाकिस्तान की मुआशरत अगर बेहतर हो जाती है, देखें पहली दफा तहरीक इंसाफ ने अब दो दिनों में अच्छा काम किया है, KPK में उनसे डॉक्टरों से मुज़ाकरात करके उनकी हड़ताल खत्म करवा दी है, वो अदारे जिनको नचकारी की तरफ जा रहे थे, यूटिलिटी स्टोर, वहां पे दोबारा पैसे दे दिए हैं, आज उन्होंने मशीर खजाना ने जो किया है, मतलब कुछ चीजें ऐसी हो रही हैं जिससे ये लगता है कि ये बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। और मौलाना का जो प्लान बी है, जो सिद्दीकुल फारूक साहब ने कहा, ले आप नोट कर लीजिएगा, वो कुछ प्लान नहीं है, कुछ प्लान नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा, आखिरकार मामला वहीं पर रुकेगा, मौलाना साहब को खाली हाथ जाना पड़ेगा, मौलाना साहब को जो मिलना था वो मिल चुका है, बस उसी पे गुजारा करना पड़ेगा। ओके, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। आपने कहा कि हुकूमत बहुत सारे स्टेप्स जो है वो बेहतरी की तरफ ले रही है, और आपने हफीज शेख साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जिक्र किया, उसमें एक लाइन जरूर ऐड करना चाहूंगी कि उन्होंने कहा कराची में टमाटर 17 रुपए किलो सब्जी मंडी में मिल रहे हैं। हफीज शेख साहब को यहाँ कराची आ जाना चाहिए टू हैव अ लुक एट इट, कहीं ऐसा कुछ नहीं है, 280 और 300 से ऊपर की यहाँ बात चल रही है। बहरहाल, हमें यह उम्मीद है कि प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि अब बहुत ही वॉर फुटिंग्स के ऊपर चाहते हैं कि महंगाई का तूफान जो है कम हो जाए, मे बी दैट विल गेट हिम अ वेरी गुड और अ फील गुड फैक्टर टू दिस गवर्नमेंट आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।